तो आज मैं सैयारा के साथ मार्केट आया था, सोचा था जल्दी से सामान लेकर निकल जाएंगे। पहले उसने चाउमीन ली, लेकिन तभी याद आया कि एक जरूरी सामान लेना ही भूल गया, तो फिर वापस दुकान पर जाना पड़ता है। जैसे ही दुकान पहुंचे तेज बारिश शुरू हो गई। अब क्या करते, वहीं खड़े होकर बारिश रुकने का इंतजार करने लगे। बारिश रुकी तो फिर आराम से बाकी सामान ले लिया। उसके बाद हमें पापा की जाँच भी लेनी थी, इसीलिए सीधे वहीं निकल गए। फिर सैयारा ने सामान और बाकी सब्जी भी ले लिया। छोटा सा दिन था, लेकिन पता ही नहीं चला कब इतना कुछ हो गया। अब घर लौटते वक्त बस एक ही बात मन में चल रही थी कि इतना मेहनत करके वीडियो बनाने के बाद भी मेरा वीडियो को कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता है।